घना जंगल, तेज बरसात और पेड़ों पर दौड़ती हवाएं। एक छोटी सी चिड़िया अपने ऊंचे घोंसले में बैठी थी। नीचे उसके नन्हे नन्हे बच्चे ठंड और पानी से कांप रहे थे। जैसे ही बारिश और तेज हुई, चिड़िया ने अपने पंख फैलाकर पूरी ताकत से उन्हें ढक लिया। बूंदें उसके पंखों पर पड़ती रहीं, लेकिन वह हिली नहीं। बच्चे उसकी गर्माहट में सुरक्षित सोते रहे। सुबह हुई तो सूरज की पहली किरणों ने घोंसले को चमका दिया। चिड़िया जीत गई थी और उसके बच्चे मुस्कुराते हुए चहचहा उठे। लेकिन किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।